चारबाग घनघोर बारिश। चारबाग स्टेशन में हम लोग हैं। यहाँ पर बारिश का नज़ारा देखिए, घनघोर बारिश हो रही, बरसात हो रही है। हम लोग प्लेटफार्म नंबर 2 पे खड़े हैं, ट्रेन का इंतज़ार कर रहे हैं। और इतना खुश हो गए, इतनी बारिश कर रहे हैं, इतनी बारिश कर रहे हैं कि आप लोग इसका नज़ारा देखो, वीडियो बना के आप लोग समझ जो टेप कर रहे हैं। मज़ा आ रहा। हाँ देखिए, सब आनंदमय है। चारबाग स्टेशन में बिल्कुल शांति का माहौल कर दिया भगवान बारिश करके।